हेलो फ्रेंड्स, ये है वर्मी कंपोस्ट। वेट इसका 20 kg है और ये हमने मंगाया है मीशो से। मीशो से पहली बार कोई ऑर्डर करो तो उस पर 100 रुपीज़ का छूट होता है। तो इसका रेट है 361 रुपीज़ और ये हमें मिला है 261 रुपीज़ में। इससे कम रेट का भी था, लेकिन मैंने उसको नहीं मंगवाया, नहीं ऑर्डर किया, क्योंकि उसमें रिटर्न पॉलिसी नहीं था। तो अब मैं इसको चाहूँगी खोलकर आपके